आज हम लोग देखेंगे अगर कोई मशीन में मेरा बीई एरर आ रहा है तो उस मशीन में पीसीबी के साथ केसिंग असेंबली को कैसे हम लोग मैच कराएंगे। अगर मैच कराएंगे तो उसके बाद ये मशीन सही चलने लगेगा। तो उसका जो प्रोसेस है ये कि पावर और एक्स्ट्रा डाई को पहले हम लोग को एक साथ प्रेस करना है। पावर और एक्स्ट्रा डाई प्रेस एंड होल्ड फॉर 3 सेकेंड्स अप्रॉक्स। हाँ, ये T06 आ गया। उसके बाद हम लोग को हाफ लोड बटन को एक बार प्रेस करना है। ठीक है, हाफ लोड बटन प्रेस कर दिए। अभी इसमें देखिए ये कुछ काउंटिंग आ रहा है। ये किस काउंटिंग है? ये मेरा जो वाटर लेवल का सेंसर है वो सेंसर अभी मूव कर रहा है, वाटर सेंसर। इसको हम लोग को कितना टाइम वेट करना है? ये टाइम वेट करना है जब तक इसमें 600 नहीं आए। 600 आने के बाद हम लोग ये पावर ऑफ करेंगे। पहले हम लोग वेट करते हैं अप टू 600। ये देखिए 530 हो गया। अभी ये 600 तक हम लोग को वेट करना है। ये 600 हो गया। अभी हम इसको ऑफ कर देंगे। उसके बाद हमको मशीन को टेस्ट मोड में लाना है। टेस्ट मोड में मतलब पावर, ऑटो एंड स्टार्ट है, तीनों को एक साथ प्रेस करना है। टेस्ट मोड आ गया। अभी उसके बाद ये स्टार्ट बटन को 8 टाइम प्रेस करना है। 8 टाइम 1 2 3 4 5 6 7 7 8 टाइम करने के बाद इधर में देखिए ILO, ये ILO आ गया ना। इसको हमको लाना है OLO में। ये ILO को OLO में लाना है। ठीक है, देखिए ये ILO था, अभी OLO आ गया। OLO आने के बाद हम इसको, ये कैलिब्रेशन हो गया अभी। ठीक है, अभी इसको हम ऑफ कर सकते हैं। ये OLO आ गया मतलब ये केसिंग के साथ ये पीसीबी का मैच हो गया। अभी मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ।